हेलो दोस्तो रेबिट प्लेकिट्स में आपका स्वागत है आज मैं आपको वताऊंगा हंड्रेड एनिमल्स के नेम अगर वीडियो अच्छा लगें तो चैनल को सब्सक्राइब परें सेर को इंगलिज में हम लाइन बोलते हैं लाइन मींज सेर हाथी को इंगलिज में हम एलिफन्ट बोलते हैं एलिफन्ट मिन्स हाथी पेडिय को इंगलिज में हम वॉल्फ बोलते हैं वॉल्फ मिन्स बेडिया उट को इंगलिज में हम कैमल बोलते हैं कैमल मिन्स एलिफ बंदर को इंगलिज में हम मंकी बोलते हैं मंकी मंकी मिन्स बंदर हीरन को इंगलिज में हम डियर बोलते हैं डियर मिन्स हीरन बालू को इंगलिज में हम बियर बोलते हैं बियर मिन्स बालू जिराफ को इंग्लिज में हम जिराफ ही बोलते हैं जिराफ जेबरा को इंग्लिज में हम जेबरा ही बोलते हैं जेबरा डाइनासोर को इंग्लिज में डाइनासोर ही बोलते हैं डाइनासोर गधा को इंग्लिज में डंकी या एस बोलते हैं डंकी या एस मिन्स गधा खचर को इंग्लिज में हम मूल बोलते हैं मूल मिन्स खचर मगरमच को इंग्लिज में हम क्रोकोडाइल या ऐलिगेटर बोलते हैं दोनों का ही मतलब मगरमच है लकडबगा को हम इंगलिस में हाइना बोलते हैं हाइना मिन्स लकडबगा दर्याई गोड़ा को इंगलिस में हम हिपोपोटोमस बोलते हैं हिपोपोटोमस मिन्स दर्याई गोड़ा वोल्रस को एंग्लिस में वोल्रस ही बोलते है वोल्रस लोंडी को एंग्लिस में फोक्स बोलते हैं फोक्स मिन्स लोंडी लंगूर को एंग्लिस में बबून बोलते हैं बबून बबून मिन्स लंगूर बाग को इंग्लिस में टाइगर बोलते हैं टाइगर मिन्स बाग सियार को इंग्लिस में हम जेकल बोलते हैं जेकल मिन्स सियार जेगवार को इंग्लिस में जेगवार ही बोलते हैं जैगुआर बेल को इंग्लिस में हम ओक्स बोलते हैं ओक्स, ओक्स मींस बेल कूगर को इंग्लिस में कूगर ही बोलते हैं चीता को इंग्लिस में चीता ही बोलते हैं कुट्टा को एंग्रिज में डॉग बोलते हैं, डॉग भॉलते हैं, डॉग मीन्ज। कुट्धिया को एंग्रिज में बिच भॉलते हैं, बिच मीन्य। कुतिया जंगली कुत्ते को हम वाइल्ड डॉग बोलते हैं वाइल्ड डॉग मिन्स जंगली कुत्ता गोड़ा को इंग्लिज में हम और्स बोलते हैं और्स मिन्स गोड़ा गोड़ी को इंग्लिज में हम मेर बोलते हैं मेर मेर मिन्स गोड़ी सांड को इंग्लिज में बुल बोलते हैं बुल मिन्स सांड जंगली सांड को इंग्लिज में बाइसन बोलते हैं बाइसन मिन्स जंगली सांड सुवर को इंग्लिज में बिक और स्वाइन बोलते हैं बिक और स्वाइन मिन्स सुवर जंगली सुर को इंग्लिज में बोर बोलते हैं बोर बोर मींज जंगली सुर खसी सुर को इंग्लिज में होग बोर बोलते हैं होग बोर मींज खसी सुर तेद्वा को इंग्लिज में हम लिपड बोलते हैं Lippard, Lippard means तेंदुआ पंडा को एंग्लिज में पंडा ही बोलते हैं पंडा लाल पंडा को एंग्लिज में रेड़ पंडा बोलते हैं रेड पंडा means लाल पंडा काला तेंद्वा को इंग्लिस में ब्लेक लिपर्ड बोलते हैं ब्लेक लिपर्ड मिन्स काला तेंद्वा गेंडा को इंग्लिस में हम राइनो शोरस बोलते हैं राइनो शोरस मिन्स गेंडा वन मानूस को इंग्लिस में हम गोरिला बोलते हैं गोरिला, गोरिला मिन्स वन मानुस बेड को इंगलिज में हम सिप बोलते हैं सिप, सिप मिन्स बेड सफेद बालू को इंगलिज में हम पॉलर बियर बोलते हैं पॉलर बियर मिन्स सफेद बालू कोला बालू को इंग्लिज में कोला बीर बोलते हैं कोला बीर मींस कोला बालू चिंपैंजी को इंग्लिज में हम चिंपैंजी बोलते हैं चिंपैंजी मींस चिंपैंजी बारा सिंगापो इंग्लिज में हम स्टेक और रियंडर बोलते हैं स्टेक और रियंडर मिंस बारा सिंगा कंगारो को इंगलिस में हम कंगारो बोलते हैं कंगारो रेकून को इंगलिस में हम रेकून ही बोलते हैं रेकून याक को इंगलिस में याक ही बोलते हैं याक साई को इंगलिस में पॉर्क्यू पाइन बोलते हैं पॉर्क्यू पाइन मिन्स साई नेल गाई को इंगलिस में ब्लू बुल बोलते हैं ब्लू बुल मिन्स नेल गाई आर्कटिक बेडिया को इंगलिस में आर्कटिक वॉल्फ बोलते हैं Archeatic Wolf means Archeatic Bedia Platypus को English में Platypus ही बोलते हैं Platypus Newla को English में Monguj या Weasel बोलते हैं Monguj या Weasel दोनों का मतलब Newla Gogen को English में Elk बोलते हैं एल्क मिन्स गोजन बिजू को इंगलिस में बेजर बोलते हैं बेजर मिन्स बिजू मेड़ा को इंगलिस में रेम बोलते हैं रेम मिन्स मेड़ा या बेड़ा बिल्ली को इंग्लिज में कैट बोलते हैं कैट, कैट मिन्स बिल्ली जनली पिल्ली को इंग्लिज में वाइल्ड कैट बोलते हैं वाइल्ड कैट मिन्स जनली बिल्ली बिल्ली के बच्चे को इंग्लिज में किटन बोलते हैं किटन, किटन मिन्स बिल्ली का बच्चा कुट्थे के बच्चे को आईम इंग्लिज में पपी बोलते हैं पपी, पपी मिन्स कुट्थे का बच्चा खरकोष को इंग्रिस में रेबिट बोलते है रेबिट रेबिट मीन्स खरकोष गाए को इंग्रिस में कव बोलते है यह काव म्मिन्स गाए बैस को इंग्लिज में हम बफैलो बोलते हैं बफैलो मिन्स बैस बकरी को इंग्लिज में कोट बोलते हैं कोट गोट मिन्स बकरी चुहा को इंग्लिज में रेट और मौस बोलते हैं रेट और मौस दोनों का मतलग चुहा होता है कच्छुआ को इंग्लिज में टर्टल बोलते हैं टर्टल टर्टल मिन्स कच्छुआ चिपकली को इंगलिज में लिजर्ड बोलते हैं लिजर्ड लिजर्ड मिन्स चिपकली चचुंदर को इंगलिज में मॉल बोलते हैं मॉल मॉल मिन्स चचुंदर उत बिलाव को इंगलिज में ओटर बोलते हैं ओटर मिंस उत बिलाओ गिलेरी को इंगलिस में स्क्वेरल बोड़ते हैं स्क्वेरल मिंस गिलेरी उतरी अमेरिका की गिलेरी को इंगलिस में चिप मंक बोलते हैं चिप मंक मिंस उतरी अमेरिका की गिलेरी केकड़ा को इंगलिस में क्रेब बोलते हैं क्रेब क्रेब मिन्स केकड़ा दानी मिर्चक इसको वर्म बेट बोलते हैं वर्म बेट मिन्स दानी मिर्चक आर्मा डिलो को इंगलिस में आर्मा डिलो ही बोलते हैं आर्मा डिलो कस्तूरी हिरन को इंगलिज में मस्क डियर बोलते हैं मस्क डियर मींस कस्तूरी हिरन हैमेस्टर को इंगलिज में हैमेस्टर ही बोलते हैं हैमेस्टर लामा को इंगलिज में लामा ही बोलते हैं लामा गिर्गिट को इंगलिस में कैमेलियन बोलते हैं कैमेलियन मिन्स गिर्गिट मेमना को इंगलिस में लेम बोलते हैं लेम मिन्स मेमना मुर्गी को इंगलिस में हैन बोलते हैं हैन मिन्स मुर्गी मुर्गी के बच्चे को इंग्लिस में चिक बोलते हैं चिक मिन्स मुर्गी का बच्चा काटेदार जंगली चुहे को इंग्लिस में हैज होग बोलते हैं हैज होग मिन्स काटेदार जंगली चुहा बन बिलाव को इंग्लिस में लेनिक्स बोलते हैं Links means बन बिलाव रुस के चौरस मैदान का हिरन को हम साइगा बोलते हैं साइगा means रुस के चौरस मैदान का हिरन स्तल मेंडग को इंगलिस में हम तोड बोलते हैं तोड मिन्स स्तल मेंडग समुन्दरी साई को इंगलिस में सी अर्चिन बोलते हैं सी अर्चिन मिन्स समुन्दरी साई लेमुरिया को इंगलिस में लिमर बोलते हैं लिमर मिन्स लेमुरिया ओकापी को इंगलिस में ओकापी बोलते हैं कोमोडूर ड्रेगन को इंगलिज में कोमोडू ड्रेगन ही बोलते हैं, कोमोडू ड्रेगन विसाल एंटीटा को इंगलिज में जाइन्ट एंटीटर बोलते हैं, जाइन्ट एंटीटर स्लोथ को इंगलिज में स्लोथ ही बोलते हैं, स्लोथ गोथा को इंग्लिज में इकुआना बोलते हैं, इकुआना मिंस गोथा सेला मेंडर को इंग्लिज में सेला मेंडर की बोलते हैं, सेला मेंडर पेंगोलीन को इंग्लिज में पेंगोलीन ही बोलते हैं गोंगा को इंग्लिस में स्नेल बोलते हैं स्नेल मिंस गोंगा टपीर को इंग्लिस में टपीर ही बोलते हैं अट्लांटिक टपीर को इंग्लिस में अट्लांटिक टपीर ही बोलते हैं अट्लांटिक टपीर penguin को इंग्लिस में penguin ही बोलते हैं penguin समुन्दरी कोड़ा को इंग्लिस में See horse बोलते हैं see horse means समुन्दरी कोड़ा dolphin को इंग्लिस में dolphin ही बोलते हैं आज मैं आपको बताओंगा hundred flowers name वीडियो अच्छा लगी तो तेनलों को subscribe करें गुलाब, गुलाब को बोलते हैं, रोज, रोज मिन्स गुलाब कमल को इंगलिज में लोटस बोलते हैं, लोटस, लोटन्स मिन्स कमल सूरज मुखी को इंगलिज में हम सन फ्लावर बोलते हैं, सन फ्लावर मिन्स सूरज मुखी गेंदा को इंगलिज में हम मेरी गोल्ड बोलते हैं, मेरी गोल्ड मिन्स गेंदा सदा बाहर को इंगलिस में हम पेरी विंकल बोलते हैं पेरी विंकल मींस सदा बाहर गुल बाहर को इंगलिस में हम डेजी बोलते हैं डेजी डेजी मींस गुल बाहर चमेली को इंगलिस में हम जैस्मीन बोलते हैं जयस्मीन means चमेली जुही को इंगलीज में हम स्वीट जयस्मीन बोलते हैं स्वीट जयस्मीन means जुही निल कमल को इंगलीज में हम blue water lily बोलते हैं blue water lily means निल कमल Champa को इंगलिस में हम Blue Meria बोलते है Blue Meria means Champa Cherry Full को इंगलिस में हम Cherry Blossom बोलते है Cherry Blossom means Cherry Full Stars Full को इंगलिस में हम Paradise Flower बोलते है paradise flower means shark full कुमूदनी को इंग्लिज में हम lily बोलते हैं lily lily means कुमूदनी जल कुमूदनी को इंग्लिज में हम water lily बोलते हैं water lily means जल कुमूदनी violet flower को हम violet flower ही बोलते हैं कंद पुष्प को इंग्लिज में हम tulip बोलते हैं tulip tulip means कंद पुष्प गुल चांदनी को इंग्लिज में हम snow drop बोलते हैं snow drop means गुल चांदनी केसर को इंग्लिज में हम crocus बोलते हैं crocus means केसर sapal को इंग्लिज में sapal ही बोलते हैं posta को इंग्लिज में हम poppy बोलते हैं poppy means posta बन फसा को इंग्लिज में हम patunia बोलते हैं patunia means बन फसा बन फुल को इंग्लिज में हम pensy बोलते हैं pensy means बन फुल रजनी गंदा को इंग्लिज में नार्सिसस नार्सिसस को नार्सिसस ही बोलते हैं नार्सिसस महिमा फूल को इंग्लिज में हम morning glory बोलते हैं morning glory means महिमा फूल mimosa mimosa को हम mimosa ही बोलते हैं यह lavender lavender को हम lavender ही बोलते हैं iris iris को हम iris ही बोलते हैं एक सोरा एक सोरा को हम एक सोरा ही बोलते हैं हाई सिन्थ बोलते हैं यह है हिबिस्कोस हिबिस्कोस को फिस्कोस ही बोलते हैं Gladiolus Gladiolus को Gladiolus ही बोलते हैं ये है Jernium Jernium को Jernium ही बोलते हैं Kukur mutta को इंगलिस में हम Mushroom बोलते हैं Mushroom means kukur mutta Forget me not इसको forget me not ही बोलते हैं ये चुई मुई चुई में को touch me not बोलते हैं Touch me not मिंस चुई मुई Defodil Defodil को defodil ही बोलते हैं Cycleman को cycleman ही बोलते हैं गुल दावदी को इंगलिस में हम Chrissy, Centumum और दाहिलिया इन दोनों का मतलब ही गुल दावदी है Carnation Carnation को Carnation ही बोलते हैं देवकली को इंगलिस में हम केना बोलते हैं केना केना मिंस देवकली Calendula को Calendula ही बोलते हैं यह है Cactus Cactus को हम Cactus ही बोलते हैं यह है Buttercup Buttercup को Buttercup ही बोलते हैं यह है Bird Bird को हम Bud ही बोलते हैं यह है result Baugan Vilya बोलते हैं Baugan Vilya यह है Bluebell Bluebell को हम Bluebell ही बोलते हैं anymon एनिमोन को एनिमोन ही बोलते हैं तारक पुस्प को हम एस्टर बोलते हैं, एस्टर मिन्स तारक पुस्प एश्याई लिली को हम एश्याटिक लिली बोलते हैं, एश्याटिक लिली मिन्स एश्याई लिली कनेर को इंगलिस में हम ओलेंडर बोलते हैं, ओलेंडर मिन्स कनेर गुलमेंदी को इंग्लिज में हम बलसम बोलते हैं बलसम मिन्स गुलमेंदी रक्त के तुकी को इंग्लिज में ब्लेडिंग हार्ट बोलते हैं ब्लेडिंग हार्ट मिन्स रक्त के तुकी टेसु या ढग को इंग्लिज में प्लास बोलते हैं प्लास मिन्स टेशू या ढाक बबूल फूल को इंगलिस में हम एकेसिया फ्लावर बोलते हैं एकेसिया फ्लावर मिन्स बबूल फूल बसंती गुलाव को इंगलिस में हम प्रीम रोज बोलते हैं प्रीम रोज मिन्स बसंती गुलाव जुमका लता को इंगलिस में हम परपल पेशन बोलते हैं परपल पेशन मिन्स जुमका लता नाकेसर को इंगलिस में हम मेस्वा फेरिया बोलते हैं मेस्वा फेरिया मिन्स नाकेसर बकाईन को इंगलिस में हम लाइलेक बोलते हैं लाइलेक, लाइलेक मीन्स बकाईन काम लता को इगलिस में हम स्टार गलोरी बोलते हैं स्टार गलोरी मीन्स काम लता रात में खिलने वाले फूल, चमेली का फूल को हम नाइट ब्लूमिंग जैस्मिन बोलते हैं Night Blooming Jasmine means रात में खिलने वाला चमेली का फूल नाग चंपा को इंगलिस में हम कोब्रा सैफ्रोन बोलते हैं कोब्रा सैफ्रोन means नाग चंपा द्रग कुमारी को हम अलोवेरा फ्लावर बोलते हैं अलोवेरा फ्लावर means द्रग कुमारी फूल परिजात को इंगलिस में हम एरी थ्रीना बोलते हैं एरी थ्रीना एरी थ्रीना means परिजात पर्टसन को इंगलिस में हम फ्लेक्स बोलते हैं फ्लेक्स फ्लेक्स means पर्टसन मादवी को इंगलिस में हम हिप टैज बोलते हैं हिप टैज means मादवी गुले असरफी को इंगलिस में पॉर्ट मेरिकोर्ड बोलते हैं पॉर्ट मेरिकोर्ड मीन्स गुले असरफी काक तुन्डी को इंगलिस में स्कार्लेट मिल्क विड बोलते हैं स्कार्लेट मिल्क विड मीन्स काक तुन्डी कामनी को एंगलिस में हम मुराया बोलते हैं मुराया मिन्स कामनी नाद दमनी को एंगलिस में हम ग्राण क्रीननम लिली बोलते हैं ग्राण क्रीननम लिली मिन्स नाद दमनी नाद फनी फूल को हम और थ्रोन बोलते हैं मदो मालती को इंगलिस में हम रेंगून क्रीपर बोलते हैं रेंगून क्रीपर मिन्स मदो मालती द्रॉपदी माला को इंगलिस में फॉक्स टेल और्चिड करते हैं फॉक्स टेल और्चिड मिन्स द्रॉपदी माला गुल खेरा को इंगलिस में हम हॉली हॉक बोलते हैं हॉली हॉक मिन्स गुल खेरा राई मुनिया को इंगलिस में हम लेंट टाना बोलते हैं लेंट टाना मिन्स राई मुनिया अबोलिक को इंगलिस में हम क्रोस एंड रा बोलते हैं करोस सेंटरा means अबोली कचनार को इंगलिस में बोहिनिया बोलते हैं मेंगनौलिया को इंगलिस में मैगनौलिया ही बोलते हैं जीनिया को जीनिया ही बोलते हैं यह है एलियम, एलियम को एलियम ही बोलते है रतन जोती को इंगलिज में हम एनी मोन बोलते हैं एनी मोन मींस रतन जोती अब राजिता को इंगलिज में बटरफ्लाई पी बोलते हैं बटरफ्लाई पी मींस अब राजिता मुर्गा कलगी को इंग्लिज में हम कॉक स्कॉम बोलते हैं कॉक स्कॉम बोलते हैं मिन्स मुर्गा कलगी गुल चांदनी को हम इंग्लिज में मून फ्लावर बोलते हैं मून फ्लावर मिन्स गुल चांदनी अमल तास को इंग्लिश में हम golden shower बोलते हैं golden shower means अमल तास not funny को इंग्लिश में हम practically pear बोलते हैं practically pear means not funny दतूरा को इंग्लिश में हम stramonium बोलते हैं stramonium means दतूरा गोक्रु को इंग्लिश में हम पंचर वाइन बोलते हैं पंचर वाइन means गोक्रु बरंगी को इंग्लिश में हम blue fountain bus बोलते हैं blue fountain bus means बरंगी नागा लिंग को इंग्लिश में हम cannon ball बोलते हैं cannon ball means नागा लिंग chill food को हम bottle brush बोलते हैं bottle brush means chill food series को इंग्लिश में हम albija lebeg बोलते हैं albija lebeg means series गुबारा फूल को हम इंग्लिश में balloon flower बोलते हैं balloon flower means गुबारा फूल अनार का फूल को हम pomegranate flower बोलते हैं pomegranate flower means अनार का फूल केसरी कुमुदनी को हम orange tiger lily बोलते हैं orange tiger lily means केसरी कुमुदनी sahi mukut को हम इंग्लिश में crown imperial बोलते हैं crown imperial means sahi mukut wisteria full को हम इंग्लिश में wisteria flower बोलते हैं wisteria flower means wisteria full बैदीना को इंग्लिश में हम musenda बोलते हैं musenda मतलब बैदीना birds name अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें निलकंट या रामचरिया को इंग्लिश में king fisher बोलते हैं king fisher means निलकंट या रामचरिया bulbul को इंग्लिश में night tingle बोलते हैं night tingle means bulbul कबुतर को इंग्लिश में pigeon बोलते हैं pigeon means कबुतर फात्ता को इंग्लिश में dove बोलते हैं dove dove means fata तोता को इंग्लिश में parrot बोलते हैं parrot means total मेना को इंग्लिश में starling बोलते हैं starling means mana गोरिया चडिया को इंग्लिश में sparrow बोलते हैं sparrow means gorilla chidya उल्लू को इंग्लिश में all बोलते हैं all means ullu चमकादड को इंग्लिश में bet बोलते हैं bet bet means chamkादड hells को इंग्लिश में swan बोलते हैं swan means hells नरहन्स को इंग्लिश में गैंटर बोलते हैं gander gander means नरहन्स hans के बच्चे को इंग्लिश में signet बोलते हैं signet signet means hans का बच्चा राजहन्स को इंग्लिश में flamingo बोलते हैं flamingo means राजहन्स बाज्स को इंग्लिश में hawk या फिर falcon बोलते हैं hawk या falcon means बाज कववा को इंग्लिश में crow बोलते हैं crow means कववा काला कववा को इंग्लिश में raven बолते हैं raven means काला कववा कोयल को इंगलिस में कुकू बोलते हैं कुकू मींस कोयल तीतर को इंगलिस में पार्ट्रीज या फेजेंट बोलते हैं पार्ट्रीज या फेजेंट दोनों का मतलब होता तीतर चकोर को इंगलिस में रेड लेक्ट पार्ट्रीज बोलते हैं रेट लेग पार्टीज मीन्स चकोर बटेर को इंग्लिज में क्वेल बोलते हैं क्वेल क्वेल मीन्स बटेर मौर को इंग्लिज में पीकोक बोलते हैं पीकोक मीन्स मौर मौर्नी को इंग्लिज में पीहन बोलते हैं पिहन, पिहन मिन्स मोरनी चेल को इंगलिस में हम काइट बोलते हैं काइट, काइट मिन्स चेल गिर्द को इंगलिस में हम वल्चर बोलते हैं वल्चर, वल्चर मिन्स गिर्द गरूर को इंगलिस में हम इगल बोलते हैं Eagle, Eagle means Garud Cyrus को English में हम Crane बोलते हैं Crane, Crane means Cyrus मुर्का को English में Cock बोलते हैं Cock, Cock means मुर्का मुर्की को English में Hand बोलते हैं Hand, Hand means मुर्की नर्बतक को English में Drag बोलते हैं Drag, Drag means नर्बतक मादा बतक को टक बोलते हैं Duck, Duck means मादा बतक बतक के बच्चे को हम Duckling बोलते हैं Duckling, Duckling means बतक का बच्चा सुत्र मुर्क को English में Ostrich बोलते हैं Ostrich, Ostrich means सुत्र मुर्क Ababil को English में Swallow बोलते हैं Swallow, Swallow means Ababil Cutfordwa को English में हम Wood Packer बोलते हैं Wood Packer means Cutfordwa Kaka Tua को English में कुकेटू बोलते हैं Kukेटू, Kukेटी means Kaka Tua Baya को English में Weaver Bird बोलते हैं Weaver Bird means Baya Chakwa को English में Redi Goose बोलते हैं Redi Goose means Chakwa Samuntri Kowa को English में Pivot बोलते हैं Pivot means Samuntri Kowa Munya को English में Thrust बोलते हैं Thrust, Thrust means Munya Lava को English में हम Lark बोलते हैं Lark, Lark means Lava Guinea Murka को English में हम Guinea Fall बोलते हैं Guinea Fall means Guinea Murka Samuntri Bagula को English में Penguin बोलते हैं Penguin means Samuntri Bagula खंजन को English में हम Vectal बोलते हैं Vectal means Khंजन Pan Kowa को English में Karma Nant बोलते हैं Karma Nant means Pan Kowa Gold Crest को English में Gold Cresty बोलते हैं Jalpaksi को English में हम Lone बोलते हैं Lone means Jalpaksi Bagula को English में हम Hieron बोलते हैं Hieron means Bagula Nervas को English में Tercelle बोलते हैं Tercelle means Nervas Hut Hut को English में Hupo बोलते हैं Hupo means Hut Hut Samuntri Girl या Ganga चिली को English में हम Sigul बोलते हैं Sigul means Samuntri Girl या फिर Ganga चिली Kiwi Paksi को English में हम Kiwi Bird बोलते हैं Kiwi Bird means Kiwi Paksi Tit Harry को English में हम Sand Piper बोलते हैं Sand Piper means Tut Harry Peru Paksi को English में हम Turkey बोलते हैं Turkey Turkey means Peru Paksi मुर्गी का बच्चे को English में हम Chik बोलते हैं Chik means मुर्गी का बच्चा Kal Hans को English में हम Goose बोलते हैं Goose Goose means Kal Hans Kasika को English में हम Evo Set बोलते हैं Ivo Set means Kasika Samuri Batak को English में हम Atter बोलते हैं Atter means Samundri Batak Neelी चिडिया को English में Blue Bird बोलते हैं Blue Bird means Neelी चिडिया Lाल चिडिया को English में हम Robin बोलते हैं Robin means Lाल चिडिया Mo जाल को English में हम Sky Lark बोलते हैं Mo जाल चातक को English में हम Lark बोलते हैं Lark means Chaatak Kalgi को English में हम Plum बोलते हैं Plum means Kalgi Heeraman Tota को English में हम Mako बोलते हैं Mako means Hiraman Tota Hawa Seal को हम English में Pelikan बोलते हैं Pelikan मनलब हावा Seal चमर घेंच को English में Stork बोलते हैं Stork means Chamar घेंच Peet चटकी को English में Canary बोलते हैं Canary means Peet चटकी जंगली बतक को English में Malard बोलते हैं Malard means जंगली बतक गुंचन पक्सी को English में Humming Bird बोलते हैं Humming Bird means गुंचन पक्सी समुंद्री तोता को English में Antarctic Puffin बोलते हैं Antarctic Puffin means समुंद्री तोता Great Cookle को English में Greater Cookle ही बोलते हैं Albatros पक्सी को English में Albatros ही बोलते हैं Architect Turn को हम Architect Turn ही बोलते हैं Cardinal को English में हम Cardinal ही बोलते हैं Polynesia Tota को English में Lorikit बोलते हैं Lorikit means Polynesia Tota Toucan को English में हम Toucan ही बोलते हैं Shorty गाने वाली चिडिया को हम Finch बोलते हैं Finch means Shorty गाने वाली चिडिया Golden Oriole को हम English में Golden Oriole ही बोलते हैं Cookabura को English में हम Cookabura ही बोलते हैं Swift को English में हम Swift ही बोलते हैं Probone को English में Probone ही बोलते हैं Nut Hatch को English में हम Nut Hatch ही बोलते हैं Nut Hatch Amazonian Mot Mot को हम Amazonian Mot Mot ही बोलते हैं Wax Swing को English में Wax Swing ही बोलते हैं Slatey Totah को English में Gray Parrot बोलते हैं Gray Parrot means Slatey Totah Color Drongo को English में Black Drongo बोलते हैं Black Drongo means Color Drongo Topic Bird को English में Tropic Bird ही बोलते हैं Fairy Blue Bird को English में Fairy Blue Bird ही बोलते हैं Blue Throat को English में Blue Throat ही बोलते हैं Hot Gin को English में Hot Gin ही बोलते हैं लोरा को इंग्लिज में लोरा ही बोलते हैं सेडल बैक को इंग्लिज में सेडल बैक ही बोलते हैं रेन को इंग्लिज में रेन ही बोलते हैं हुआ है रहें हुआ है गुच्छेदार चिडिया को इंगलेट में बारबेर्ट बोलते हैं बारबेर्ट म히न फिर्ट अप के रविद उस्टो अब हम सीखते हैं बसे पार्ट के निम्ट को हम इंगल्द में बीग बोलते Big means charge चिर्या के पंक को इंग्लिज में हम Wing या feather बोलते हैं Wing या feather means punk पक्सी के पूच को अब Tell बोलते हैं Tell means पूच कलगी या mukut को English में हम crown बोलते हैं Crown means कलगी या mukut Gosla को English में हम nest बोलते हैं Nest means Gosla अंडा देना को English में हम ले बोलते हैं ले मिन्स अंडा देना आज मैं आपको बताऊँगा 100 fruits की नेम अगर वीडियो चलेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें ये है अनार अनार को English में हम Pomegranate बोलते हैं Pomegranate means अनार ये है संत्रा संत्रा को English में ओरेंज बोलते हैं Orange means संत्रा ये है अंगूर अंगूर को English में Grabs बोलते हैं Grabs means अंगूर ये है आम आम को English में mango बोलते हैं Mango means arm ये है सेब सेब को English में अपल बोलते हैं Apple means save ये है केला केला को English में बनाना बोलते हैं बनाना बनाना means केला ये है अमरूद अमरूद को English में Goaao बोलते हैं Goaao means अमरूद ये है पपीता पपीता को English में हम पपाया बोलते हैं Papaya means ये है तर्बूज तर्बूज को English में हम watercolor mechanical बोलते हैं Watermelon means तरबूज. यह है खरबूजा. खरबूजा को इंविसमें हम governor खरबूज मुझत हैं. Musk melon और अन्य गूज गोलते हैं. दोनों का मतलब करबूजा होता है. यह है नास्पति. नास्पति को इंविसमें पियर गोलते हैं. पियर पियर मिन्स नास्पति. यह है अननास, अननास को इंग्लिज में पाइनेपल बोलते हैं पाइनेपल, पाइनेपल मींस अननास यह है मौसमी, मौसमी को इंग्लिज में हम स्विट लाइम बोलते हैं स्विट लाइम मींस मौसमी आडू, आडू को इंग्लिज में हम पीच और नेक्टरीन पीच और नेक्टरीन का दोनों का मतलब आडू होता है यह है चेरी, चेरी को इंग्लिज में चेरी बोलते हैं चेरी, चेरी मिन्स चेरी यह है कीवी, केवी को इंग्लिस में कीवी बोलते हैं, कीवी यह है बेर, बेर को इंग्लिस में जुजुवी, जुजुवे, जुजुवे मिन्स बेर यह है नारियल, नारियल को इंग्लिस में कोकोनट बोलते हैं, कोकोनट मींस नारियल यह है अंजीर, अंजीर मिन्स फिक्ट, फिक्ट मींस अंजीर यह है सरीफा, सरीफा को इंग्लिस में कस्टर्ड एपल बोलते हैं, कस्टर्ड एपल मींस सरीफा यह है जामून जामून को एंगिल्स में जैमूलन प्लम और जावा प्लम और ब्लेक प्लम बोलते हैं और इन तिनों का मतलब जामून होता है यह है चिकू चिकू को एंगिल्स में हम सेपोडिला और सेपोटा बोलते हैं दोनों का मतलब ही चिकू होता है ये है आलो बुखारा, आलो बुखारा में प्लम बोलते हैं प्लम, प्लम मिन्स आलो बुखारा ये है करुंदा, करुंदा को इंगलिज में कैन बेरी बोलते हैं कैन बेरी मिन्स करुंदा यह है कुबानी, कुबानी को इंगलिस में एप्रिकोड बोलते हैं, एप्रिकोड मींस कुबानी यह है एवोकाडो, इसको इंगलिस में हम एवोकाडो ही बोलते हैं, एवोकाडो यह है नील बदरी इसको इंगलिज में ब्लू बेरी बोलते हैं ब्लू बेरी मिन्स नील बदरी यह है किर्शन बदरी इसको ब्लेक बेरी बोलते हैं ब्लेक बेरी मिन्स किर्शन बदरी यह है सेटूत, सेटूत को इंगलिस में मलबेरी बोलते है, मलबेरी मलबेरी मेंस सेटूत यह है आमबला, आमबला को इंगलिस में गुसबेरी बोलते है, गुसबेरी इप मेंस आमबला यह है रस्बरी, रस्बरी को इनिस में रस्बेरी बोलते हैं रस्बेरी मीन्स रस्बरी यह है स्टोबेरी, स्टोबेरी को इनिस में स्टोबेरी ही बोलते हैं यह है काजू सेव, काजू सेव को केशव एपल बोलते हैं केशू, apple means काजू, sewe. यह है खजूर, खजूर को इंगलिजस में हम डेट्स बोलते हैं, डेट्स मिन्स कजूर. यह है डूरियन, डूरियन को इंगलिजस में डूरियन ही बोलते हैं, डूरियन. ये है पिताया, पिताया को इंग्लिश में Dragon Fruit बोलते हैं Dragon Fruit means पिताया ये है लॉंगन, लॉंगन को इंग्लिश में हम लॉंगन ही बोलते हैं यह है कोकम, कोकम को बोलते हैं मेंगुज स्टीन, मेंगुज स्टीन means कोकम. यह है जेतुन, जेतुन को इंगलिज में ओल्लिव बोलते हैं, ओल्लिव, ओल्लिव means जेतुन. यह है तेंदू फल, तेंदू फल को इंगलिस में परसी मॉन बोलते हैं परसी मॉन, परसी मॉन मिंज तेंदू फल यह है चकोत्रा, चकोत्रा को इंगलिस में पॉमेलो और ग्रेफ्रूट बोलते हैं दोनों का मतलब ही चकोत्रा होता है यह है क्रिशनाफल, क्रिशनाफल को इंगलिस में पैसन प्रूट बोलते हैं पैसन फ्रूट, पैसन फ्रूट मिन्स क्रिशनाफल यह है कन्ना, गन्ना को इंगलिस में सुगर कैम बोलते हैं सुगर कैम, सुगर कैम मिन्स गन्ना यह है लीची, लीची को इंगिस में लीची ही बोलते हैं यह है निम्बू, निम्बू को इंगिस में लेमन और लाइम बोलते हैं लेमन और लाइम दोनों का मतलब निम्बू होता है यह है इमली, इमली को इंगलिस में ट्रेमरेंड, ट्रेमरेंड मीन्स इमली यह है सिंहाडा, सिंहाडा को इंगलिस में वाटर चेस्टनेट बोलते हैं, वाटर चेस्टनेट मीन्स सिंहाडा ये है बेल, बेल को इंगलिस में बेंगाल कुइन्स और वूड अपल बोलते हैं बेंगाल कुइन्स और वूड अपल दोनों का मतलब बेल होता है ये है हर फ्रॉरी, हर फ्रॉरी को इंगलिस में स्टार गूसबेरी बोलते हैं स्टार गूसबेरी मिन्स हर फ्रॉरी यह है कमरक, कमरक को इंगलिस में स्टार्प्रूट बोलते हैं, स्टार्प्रूट मिन्स कमरक यह है कोको टी मेरो, इसको इंगलिस में हम कोको डेम मेर बोलते हैं, इसका मतलब कोको टी मेरो यह है कटल, कटल को इंगलिस में जक्ट फूट बोलते हैं, जक्ट फूट मींस कटल यह है नील फॉर्नस, नील फॉर्नस को इंगलिस में ब्रेड फूट बोलते हैं, ब्रेड फूट मींस नील फॉर्नस यह है कुदम पुली, कुदम पुली को इंगलिस में मालाबार, टर्मरिंट और गेंबूच, फ्रूट, दोनों का मतलब कुदम पुली होता है यह है काटेदार नासपती, इसको इंगलिस में विगली पियर और कैक्टस पियर बोलते हैं, दोनों का मतलब काटेदार नासपती होता है यह है जमरूल फल, इसको इंगलिस में हम बेल फ्रूट और रोस एपल बोलते हैं, दोनों का मतलब जमरूल फल होता है यह है स्रीफल स्रीफल को इंग्लिज में क्विन्स फूरूट पूलते हैं मतलब स्रीफल यह है लाल केला को इंग्लिज में रेड बनाना वॉलते हैं Red banana means लाल केला. यहek 이제 कदम फल, कदम फल को इसने कदमबा फिरूट बोलते हैं, कनबा फुरूट means कदम फल हरासिव को इसने गरीन एपल बोलते हैं, गरीन एपल means हरासिव यह है अनुमान फन, अनुमान फन को इंगलिस में शौरस शौक फ्रूट बोलते है, शौरस शौक फ्रूट मिन्स अनुमान फन यह है मकोई, मकोई को इंगलिस में बलेक नाइट सेड बोलते है, बलेक नाइट सेड मिन्स मकोई ये है जंगल जलेबी जंगल जलेबी को मदराज थ्रोन बोलते हैं मदराज थ्रोन मिन्स जंगल जलेबी ये है बढ़ हल बढ़ हल को इंगलिस में लकोचा फ्रूट बोलते हैं लकोचा फ्रूट मिन्स बढ़ हल ये है ताड कोला ताड़ गोला को हम आइस एपल और पॉल्माइरा फ्रूट बोलते हैं आइस एपल और पॉल्माइरा फ्रूट मिन्स ताड़ गोला यह है तमार लिलो यह बोलते हैं इसको यह फाल्से बोलते हैं फाल्से बोलते हैं फाल्से को ब्लैक करंट मिन्स फाल्से यह है मालसरी और पकूल इसको एंगलिष में हम माईमस औपस अलंगी means मालसरी और पकूल यह है हैंड ओफ बुद्दाफल इसका हम एंगलिष में बुद्दास हैंड बोलते हैं means hands of बुद्दाफल यह हैंड ताडफल ताड़ फर को इंगलिस में हम पाम फ्रूट बोलते हैं पाम फ्रूट मेंज ताड़ फर यह है लोकाट फर लोकाट फर को इंगलिस में हम लोकाट छुट बोलते हैं लोकाट फ्रूट यह है किनू किनू को हम इंगलिस में मेंडरीन बोलते हैं मेंडरीन मेंडरीन मींज किनू यह है गुलर गुलर को इंगलिस में साइकामोर फिक बोलते हैं साइकामोर फिक मींज गुलर यह है सुरी नाम चेरी सुरी नाम चेरी को सुरी नाम चेरी ही बोलते हैं यह सितारा सेब, सितारा सेब को स्टार एपल बोलते हैं, स्टार एपल मिन्स सितारा सेब यह बिलंबी, बिलंबी को इसमें बिलंबी और ट्री सौरल बोलते हैं, दोनों का मतलब बिलंबी होता है यह साथ सुमा, साथ सुमा को इगलिस में साथ सुमा ही बोलते हैं यह सलक, सलक को इगलिस में सलक ही बोलते हैं, सलक यह पाइन बेरी, पाइन बेरी को इगलिस में पाइन बेरी बोलते हैं, पाइन बेरी यह है नेंस, नेंस को इंगलिस में नेंस सी बोलते हैं यह है चमतकारी फल, समतकारी फल को इंगलिस में मिरकल फूट बोलते हैं मिरकल फूट मींस चमतकारी फल यह है जबुटी काबा, जबुटी काबा को जबुटी काबाई बोलते हैं यह है हकल बेरी हकल बेरी को इंगलिस में हकल बेरी ही बोलते हैं यह हनी बेरी हनी बेरी को इंगलिस में हनी बेरी ही बोलते हैं यह है गोजी बेरी गोजी बेरी को इंगलिस में गोजी बेरी ही बोलते हैं यह है फेजोवा, फेजोवा को इंगलिस में फेजोवा ही बोलते हैं यह है जारबर, जारबर को हम बोलते हैं डेमसन, डेमसन मरलब जारबर यह है क्लाउड बेरी, क्लाउड बेरी को इसमें क्लाउड बेरी ही बोलते हैं यह है बिक्सूफल और सादूफल इसको इंगल्स में मॉंक फूरूट बोलते हैं मॉंक फूरूट मींस बिक्सूफल और सादूफल यह है अल्डर बेरी अल्डर बेरी को हम अल्डर बेरी बोलते हैं यह है मल्टा, मल्टा को इंग्लिस में हम मल्टा फ्रूट बोलते हैं, मल्टा फ्रूट मिंस मल्टा यह है फाल्सा, फाल्सा को इंग्लिस में फाल्सा ही बोलते हैं यह है लेंग्सेट फल इसको इंग्लिस में लेंग्सेट प्रूट बोलते हैं लेंग्सेट प्रूट मिन्स लेंग्सेट फल यह है अक्रोट अक्रोट को इंग्लिस में वॉलनट बोलते हैं वॉलनट मिन्स अक्रोट यह है पीला आलू बुखारा इसको हम मेरा बेन प्लम और येलो प्लम बोलते हैं दोनों का मतलब पीला आलू बुखारा होता है यह है मौरा डी केरिस्टिला मौरा डी केरिस्टिला और रोबस लोकस बोलते हैं दोनों का मतलब ही मौरा डी केरिस्टिला होता है यह है medium फल इसको हम इंगिसमे medium fruit बोलते है medium fruit means medium फल यह है melon pear melon pear को इंगलिसमे melon pear और pepino बोलते हैं दोनों का मतलब melon pear होता है canary melon और winter melon इसको इंगलिसमे हम canary melon बोलते हैं यह है सकरकंद इसको इंगलिसमे हम sweet potato बोलते हैं sweet potato means सकरकंद आज मैं आपको बताऊंगा hundred vegetables name अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें यह है onion onion को हिंदी में हम प्याज बोलते हैं onion means प्याज यह है टेमेटो दोस्तों एक बात यादर किये यह टेमेटो है न कि टोमेटो टेमेटो टेमेटो का मतलब तमेटो मींस टेमत्र और वैसे ही इसको हम प्याटेटो बोलते हैं प्यांटे ने बोलते हैं प्याटेटो मींस आलूं यह है यह यह है रेडिस रेडिस को हिंदी में हम मुली बोलते हैं रेडिस मिन्स मुली यह है ग्रीन पीस इसको हिंदी में हम मटर बोलते हैं ग्रीन पीस मिन्स मटर यह है कुकुम्बर को हिंदी में हम कीरा बोलते हैं कुकुम्बर मिन्स कीरा यह है गार्लिक गार्लिक को हिंदी में हम लेसुन बोलते हैं गार्लिक मिन्स लेसुन यह है जिंजर जिंजर को हिंदी में हम अदरक बोलते हैं जिंजर मिन्स अदरक यह है बिटर गौर्ड इसको हिंदी में हम करेला बोलते हैं बिटर गॉर्ड मींस करेला यह है टर्निप टर्निप को हिंदी में हम सलजम बोलते हैं टर्निप मींस सलजम यह है बोटल गॉर्ड इसको हिंदी में हम लोकी बोलते हैं बोटल गॉर्ड मींस लोकी यह है rich god इसको हिंदी में तुरही बोलते हैं यह है ब्रिंजल और एगप्लांट इसको हिंदी में बैंगन बोलते हैं दोनों को ही बैंगन बोलते हैं यह है lady finger इसको इंदी में बिंडी बोलते हैं lady finger मींज बिंडी यह है round guard इसको हम तिंडा बोलते हैं और round guard मींज तिंडा यह है टर्मरींड इसको इमली बोलते हैं टर्मरींड मींज इमली यह है pumpkin पंकिन को हिंदी में कदू बोलते हैं पंकिन मींज कदू यह है jackfruit जैक फ्रूट को हिंदी में कटहल बोलते हैं जैक फ्रूट मींज कटहल यह है pointed guard और trichosynthes diqua इसको हिंदी में परवल बोलते हैं दोनों का ही मतलब परवल है यह है as guard और winter melon इसको हिंदी में हम पेठा बोलते हैं यह है beetroot को हिंदी में हम चुकुंदर बोलते हैं beetroot मींज चुकुंदर यह है spinach spinach को हिंदी में पालक बोलते हैं spinach means पालक यह है sweet potato इसको हिंदी में सकरगंद बोलते हैं sweet potato means सकरगंद यह है cauliflower इसको हिंदी में हम फूल गोबी बोलते हैं cauliflower means फूल गोबी cabbage को हम पत्ता गोबी बोलते हैं cabbage को हम पत्ता गोबी बोलते हैं यह है कोहल रभी को गाट गोबी बोलते हैं कोहल रभी का मतलब गाट गोबी यह है capsicum और bell paper इसको हिंदी में simla mitts बोलते हैं capsicum या bell paper को simla mitts बोलते हैं ये है मस्रूम, मस्रूम को हिंदी में हम कुकुर मुटा बोलते हैं मस्रूम मिन्स कुकुर मुटा ये है लीग, लीग को हिंदी में हरा प्याज बोलते हैं लीग मिन्स हरा प्याज ये है ग्रीन चिली, ग्रीन चिली को हम हरी मिर्च बोलते हैं Green chili means Hari Mirch यह है Red chili Red chili को हिंदी में हम लाल मिर्च बोलते हैं Red chili means लाल मिर्च यह है Black pepper Black pepper को हिंदी में हम काली मिर्च बोलते हैं Black pepper means काली मिर्च यह है Spring onion Spring onion को हिंदी में हम प्याज पता बोलते हैं Spring onion means प्याज पता यह है Corn Corn को हिंदी में हम भुट्टा बोलते हैं Corn means भुट्टा यह है Beans Beans को हिंदी में हम सेम की फली बोलते हैं Beans means सेम की फली यह है कोलोकेशिया रूट या टारो रूट इसका हिंदी में मतलब अर्बी, कांदू या कच्चालू है यह है कोलोकेशिया लीव्स इसको अर्बी के पत्ते बोलते हैं कोलोकेशिया लीव मीन्स अर्बी के पत्ते यह है लोटस स्टीम इसको हिंदी में हम कमल ककड़ी बोलते हैं लोटस स्टेम मिन्स कमल ककड़ी यह है कॉरियंडर लीव इसको दनिया पत्ता बोलते हैं कॉरियंडर लीव मिन्स दनिया पत्ता यह है मिन्ट मिन्ट को हिंदी में हम पुदिना बोलते हैं मिन्ट मिन्स पुदिना लीव, इसको हिंदी में हम मेथी के पत्ते बोलते हैं, फेनो क्रीग, लीव्स मीन्स मेथी के पत्ते, यह है नाइट सेड, नाइट सेड को हिंदी में हम मकई बोलते हैं, नाइट सेड मीन्स मकई यह है सोया चंग, इसको हिंदी में सोया बीन बड़ी बोलते हैं, सोया चंग मी इसको हम कच्छा पपिता बोलते हैं रो पपाया मिन्स कच्छा पपिता यह है इलिफंट फुट याम इसका हिंदी में मतलब जब्मिकंद या सूरन होता है elephant footyam इसका मतलब जम्मिकन्द या सूरन ये है red cabbage red cabbage को हिंदी में हम लाल पत्तागोवी बोलते हैं red cabbage मिन्स लाल पत्तागोवी ये है black carrot black carrot को हम काली गाजर बोलते हैं black carrot मिन्स काली गाजर ये है snack guard इसको हिंदी में हम चिचिंडा बोलते हैं snack guard मिन्स चिचिंडा ये है artichoke इसको हिंदी में हाती चक बोलते हैं artichoke मिन्स हाती चक ये है feva beans और broad beans इसका हिंदी में मतलब बाकला होता है feva beans और broad beans मतलब बाकला है bamboo sword और asparagus जिसका मतलब बास की कोपले होता है bamboo sword और asparagus जिसका मतलब बास की कोपले black eyed beans और green long beans दोनों का ये हिंदी में मतलब लोबिया की फली होता है black eyed beans और green long beans मतलब लोबिया की फली होता है kukumis mellow और utilisimus दोनों का मतलब ककड़ी होता है ये है iv gourd मतलब कुंदरू iv gourd means कुंदरू ये है spine gourd जिसको हम कहते हैं kakora और kontola spine gourd means kakora और kontola ये है kidney beans ये है kidney beans इसको हिंदी में हम raga बोलते हैं kidney beans means raga ये है gooseberry gooseberry को हिंदी में हम आमला بोलते हैं गुजबेरी मिन्स आवला ये है वाटर चेस्टट इसको हिंदी में सिंहाडा बोलते हैं वाटर चेस्टट मिन्स सिंहाडा ये है एरो रूट और शिसुमूल बोलते हैं इसको बोलते हैं गुंदा और लसोडा ये है इसको बोलते हैं गुंदा और लसोडा ये है इसको बोलते हैं गुंदा और लसोडा ये है सिकी मौर इसको हिंदी में गुलर बोलते हैं सिकी मौर मिन्स गुलर यह है नेटल प्लम इसको हिंदी में करॉंदा बोलते हैं नेटल प्लम मीन्स करॉंदा यह है एमरेंथ लीव्स इसको हिंदी में हम चोलाई पत्ता बोलते हैं एमरेंथ लीव्स मीन्स चोलाई पत्ता ये है रेड एम्रेंथ लीव इसको हम बोलते हैं लाल चुलाई पत्ता रेड एम्रेंथ लीव मिन्स लाल चुलाई पत्ता ये है डिल लीव्स इसको हम बोलते हैं सोया या सेपु के पत्ते डिल लीव्स मिन्स सोया या सेपु के पत्ते यह है परसलेन लीव्स इसको हम कुलफा के पत्ते परसलेन लीव्स मिन्स कुलफा के पत्ते यह है रोजल लीव्स इसको हिंदी में अमबाडी और पित्वा के पत्ते बोलते हैं रोजल लीव्स मिन्स अमबाडी और पित्वा के पत्ते यह है इंडियान पेनी रोट ब्रह्मी बोलते हैं इसको हिंदी में इंडिया पेनी रोट मींस ब्रह्मी यह है मेक्सिकन कोरियंटर इसको हम बंधनिया बोलते हैं यह स्वीट बेसिल इसको मिठी तुलसी बोलते हैं स्वीट बेसिल मिठी तुलसी यह है लेटिस लीव्स इसको सलाद पत्ता बोलते हैं लेटिस लीव्स मिन्स सलाद पत्ता यह है मालाबार स्पेनिच इसको हिंदी में वोई साग पालक बोलते हैं माला बार Spanish means पोई, साग, पालक यह है drum stick इसको हम बोलते हैं सहजन या मोरिंगा drum stick को हम बोलते हैं सहजन या मोरिंगा यह है celery leaves इसको हम अजवाईन के पत्ते बोलते हैं celery leaves means अजवाईन के पत्ते यह मस्टर्ड लीव से इसको हम सरसो के पत्ते बोलते हैं मस्टर्ड लीव मिन्स सरसो के पत्ते यह ग्रीन चिक पीज इसको हम हराचना बोलते हैं ग्रीन चिक पीज मिन्स हराचना यह करी लीव से इसको हम कड़ी पत्ता बोलते हैं करी लीव्स मिन्स कड़ी पत्ता ये है फिटल हैड ग्रीन्स लिंगूडा सबजी बोलते हैं फिटल हैड ग्रीन को लिंगूडा सबजी ये है जूट लीव्स इसके जूट के पत्ते बोलते हैं जूट लीव्स मिन्स जूट के पत्ते यह गाडन क्रेस लीव जे हुलीम के पत्ते यह गाडन क्रेस लीव से हlीम के पत्ते वाइल्ड स्पैन इसको हम बोलते हैं जंगली पालक वाइल्ड स्पैनिस मींज जंगली पालक ये है कोलाड लीव्स जिसको इंदी में हम कोलाड के पत्ते बोलते हैं कोलाड लीव्स मींज कोलाड के पत्ते ये है वाइल्ड गार्लिक लीव्स इसको जंगली लेसुन के पत्ते बोलते हैं यह है रेड डेड निटल इसको हिंदी में हम लाल मिर्थ मिच्वा बोलते हैं रेड डेड निटल मिन्स लाल मिर्थ मिच्वा यह है बोक्चोई इसको हम हिंदी में बोक्चोई बोलते हैं बोक्चोई ये है स्वीट लीव बुस इसको हिंदी में चक्रमूनी बोलते हैं स्वीट लीव बुस मिन्स चक्रमूनी ये है ग्रास पी लीव इसको बोलते हैं लतरी और खेसारी ग्रास पी लीव मिन्स लतरी और खेसारी यह है वासाबी वासाबी को हिंदी में वासाबी ही बोलते है यह है सॉरेल लीव्स इसको हम सॉरेल के पत्ते बोलते है सॉरेल लीव्स मेंस सॉरेल के पत्ते यह है वाइट गूस फूट इसको हम बत्वा बोलते है वाइट गूज फूट को हम बत्वा बोलते हैं यह है वाटर स्पेनिच वाटर स्पेनिच को हम कलमी साका बोलते हैं वाटर स्पेनिच मिन्स कलमी साक यह है सुन सुनिया सुन सुनिया या फिर सूसनी यह है पुनर नवा पुनर नवा ही बोलते हैं इसको हम यह माउस मेलन माउस मेलन को कचरी बोलते हैं माउस मेलन मींस कचरी यह सेमल सेमल को हम हिंदी में सेमल ही बोलते हैं यह है वाइट हैग प्लांट इसको हम बोलते हैं सफेद बेंगन वाइट हैग प्लांट मिन्स सफेद बेंगन इसको बोलते हैं बैसिया लेटी फॉलिया मिन्स मववा इसको इसको फिस्वर्ट बोलते हैं फिस्वर्ट मिन्स फिस्वर्ट थेंक यू दोस्तों व्यूडियों से लगाओ तो चैनल को सब्सक्राइब पर सकते हैं थेंक यू